व्हाट्स अप गाइस, वेलकम टू माय चैनल एसएम गेमिंग्स। आज हम खेलने जा रहे हैं एंग्री बर्ड। जैसे कुछ वीडियोस में बताया था, ये रेड बॉल 4 के पूरी कंप्लीट हो गई है, तो मैं बड़े ही खुश हूँ यार, बड़े ही खुश। कंप्लीट हो गई है, अब खेलेंगे एंग्री बर्ड 2। चलिए खेलते हैं। अब देख लेते हैं अपने हिसाब से। नहीं मैंने है नहीं रहा था। तो ये ऐसे पिछली वीडियो में थोड़ी प्रॉब्लम हो गई थी मेरे को, तो मैं ये लेवल कंप्लीट नहीं कर पाया, इसलिए आज हम खेलेंगे 16 to 28 लेवल। 16 से लेकर 20 तक सारे लेवल्स खेलेंगे आज हम। लेकर हाय जय देव जय मंगल। ओह सच याद है मुझे गाइस, हैप्पी गणेश चतुर्थी। और अगर नहीं भी होगी ये तरह मनाते हैं हम महाराष्ट्र करना, तो हम मतलब नहीं सकते, मना ही नहीं सकते हम। जय देव जय मंगलम। सभी हो चुके, एक बार में काम खत्म नहीं हुआ। एक भी बंदा नहीं छोड़ा इसने, सबको खा गया। ये बर्ड वाला, ये है एंग्री बर्ड और एक वो है ब्लास्ट। लेकर लेते हैं क्योंकि पहले से हो गया वो। चलो कुछ लेकर ले जाते हैं। नहीं करेंगे मर जो रहे, मुझे तो वही मिलना होता है। क्या नाम है उसका? 3 साल मिलने ही होते हैं, 2 टाइम मर्जी हो जाए मेरे।
एक और वीडियो डालूंगा, एक गेम नहीं है ऐसे, वो एक ही वीडियो डालूंगा मैं तो, ठीक है। उससे मैं एक गेम की वीडियो डालूंगा, एक ऐप की वीडियो डालूंगा, उसका नाम है स्टार मेकर। उसमें ना गाना गाते हैं हम, इससे कह रहा हूँ मैं। देव जय मंगल मूर्ति कृष्ण देवम देवम देवूति जय देव जय देव। गाना मुझको नहीं आता तो मैं चुप क्यों नहीं बैठा, पता नहीं मुझको ये क्यों करता हूँ मैं। जय देव जय मंगल मूर्ति। आयो हिमा 19th level 19th level 19th level last second। अब हम चलेंगे डगी जुम्बा। काम खत्म करते हैं यार, खूब टाइम बस करना। काम खत्म कर दिया। मिर्ची शक्ल है मिर्ची, राजा फिल्मी आंखें फिल्मी, तेरा बॉडी तो हार्ड, हर गली में स्टार। अब ये पढ़ते हैं क्या लिखा है, ये अनलॉक दी हॉट चिली स्टाइल। लेकिन इसमें करेंगे कुछ, तेरा बॉडी तो हार्ड, पूरा बवाल कोल भाई साहब तेज कदम है भाई साहब। नमूनों का खेल करेंगे भाई साहब। ओ मेरा बॉडी तो हार है, हर गली में स्टार है, पूरा बवाल है, गली में स्टार है, पूरा बवाल है। कॉल पे तो वो करेंगे नहीं। तो कैसे ही वीडियो अभी ख़त्म होती है, हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, लाइक माय वीडियो एंड कमेंट ऑल्सो। ओके बाय।